السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة باب العلم انواریہ ایجوکیشنل سوسائٹی اور جامعہ انواریہ کے زیر اہتمام قرآن مجید کی تفسیر کے علاوہ حدیث شریف اور فقہ اسلامی اور اسلامی علوم کی بہت ساری مشہور و معروف اور معتبر اور مستند کتب کی ویڈیو ریکارڈنگ کا سلسلہ جاری و ساری ہے. الحمدللہ اسی سلسلے کی ایک کڑی نعمت الباری شرح صحیح البخاری کا درس بھی ہے. آج کی اس نشست کا آغاز حدیث باب نمبر 3 حدیث نمبر 1085 سے ہم آغاز کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. باب ان کا مقام النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی حجتی ہی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حج میں کتنے دن قیام فرمایا. حدیث نمبر 1085. حدثنا موسی بن اسماعیل قال حدثنا وہیب قال حدثنا ایوب عن ابی العالیۃ البرائی عن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال قدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم واصحابہ لصبح رابعۃ یلبون بالحج فامرهم ان یجعلوها عمرۃ الا من معه الهدی تابعه عطاء عن جابر رضی اللہ تعالی عنہ. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں ہمیں موسیٰ بن اسماعیل نے حدیث بیان کی. انہوں نے کہا ہمیں وہیب نے حدیث بیان کی. انہوں نے کہا ہمیں ایوب نے حدیث بیان کی. ابو العالیہ سے انہوں نے برا سے انہوں نے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت کی. انہوں نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اصحاب 4 ذی الحج کی صبح کو حج کا تلبیہ یعنی لبیک اللہم لبیک پڑھتے ہوئے آئے. آپ نے ان کو حکم دیا کہ وہ اس کو عمرہ قرار دیں یعنی اس کو عمرہ کر لیں. سو ان جن کے پاس سوائے ان کے جن کے پاس قربانی کا جانور ہے وہ لوگ حج کے احرام پر ہی باقی رہیں. جن کے ساتھ قربانی کا جانور نہیں ہے وہ اس کو عمرہ بنا لیں یعنی عمرہ کر لیں. عطا نے ابو العالیہ کی مطابعت کی ہے یعنی انہوں نے ان سے روایت کی ہے. حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے انہوں نے روایت کی. حدیث مذکور کے رجال. اس حدیث شریف کی سند میں جو راوی ہیں نمبر 1 موسیٰ بن اسماعیل ابو سلامہ، نمبر 2 وہیب بن خالد ان کی کنیت ابو بکر ہے، نمبر 3 ایوب سختیانی، نمبر 4 ابو العالیہ زیاد ہیں، نمبر 5 حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مکہ میں 10 دن قیام اور ارکان حج کی ادائیگی کی تفصیل کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے موقع پر مکہ مکرمہ میں 10 دن قیام فرمایا جیسا کہ حضرت انس کی رضی اللہ عنہ کی حدیث میں گزرا، اور ارکان حج کی ادائیگی آپ نے کس طرح فرمائی اس کی تفصیل بیان کرتے ہوئے علامہ بدر الدین محمود بن احمد عینی حنفی لکھتے ہیں اس سے پہلے حضرت انس رضی اللہ عنہ کی حدیث گزر چکی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حج کے دوران مکہ مکرمہ میں 10 دن آپ قیام فرمائے تھے، اور اس حدیث میں یہ بیان کیا کہ آپ 4 ذی الحج کو مکہ میں آئے تھے. یہ اتوار کا دن تھا. آپ نے فجر کی نماز ذی طوا مقام ذی طوا میں پڑھی، اس سال ذی الحج کی پہلی تاریخ اور جمعرات کی شب تھی. آپ کا یہ قیام اتوار کے دن سے جمعرات کی شب تک تھا. پھر جمعرات کے دن آپ منا کے لیے روانہ ہوئے. پھر تمام دن اور جمعہ کی رات تک آپ نے منا میں قیام فرمایا. پھر جمعہ کے دن زوال کے بعد آدھا دن گزرنے کے بعد زوال کے بعد آپ عرفات کی طرف روانہ ہوئے. پھر عرفات کے قریب آپ نے مسجد نمرہ میں خطبہ دیا، اور غروب آفتاب تک آپ یعنی سورج کے ڈوبنے تک آپ وہاں مقیم رہے، قیام فرمائے. پھر ہفتے کی شب ہفتے کی رات کو آپ مزدلفہ کی طرف روانہ ہوئے، اور فجر کی نماز تک آپ وہاں ٹھہرے رہے. پھر ہفتے کے دن سورج نکلنے کے وقت آپ وہاں سے روانہ ہوئے، اور وہ عید الاضحیٰ یعنی 10 ذی الحج کا دن تھا، اور منا کی طرف روانگی کا دن تھا، منا کی طرف جانے کا دن تھا. پھر چاش کے وقت آپ نے جمرۃ العقبہ پر کنکریاں ماری. پھر اس دن آپ مکہ مکرمہ کی طرف روانہ ہو گئے. پھر آپ نے زوال سے پہلے بیت اللہ کا طواف کیا. پھر اسی دن آپ منا کی طرف لوٹائے. پھر ہفتے کے بقیہ دن اور اتوار، پیر اور منگل کو آپ وہیں مقیم رہے، وہیں قیام فرمائے. پھر منگل کے دن ظہر کے بعد آپ وادی محصب، ایک وادی کا نام ہے، وادی محصب کی طرف روانہ ہوئے، اور وہ ایام تشریق کا آخری دن تھا. پھر آپ نے ظہر کی نماز ادا فرمائی، اور وہیں چہارشنبے کی رات گزاری، اور اسی رات کو آپ نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو عمرہ کے لیے، عمرہ ادا کرنے کے لیے مقام تنعیم کی طرف روانہ فرمایا.
फिर आपने सहर के वक़्त फजर की नमाज से पहले तवाफ़ वदा यानी हुज्जाज जो रुखसती के वक़्त जो तवाफ़ करते हैं काबे का, उसको तवाफ़ वदा कहते हैं, आपने तवाफ़ वदा फरमाया। और ये चारशंबे का दिन था और 14 ज़िलहिज की सुबह थी। आपने मक्का और उसके गिर्द यानी मक्के के अतराफ जुमला 10 दिन क़याम फरमाया, जैसा कि हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु की हदीस में गुज़र चुका। फिर आप मदीने की तरफ रवाना हुए। आप 26 ज़िलक़ादा को मदीने से मक्के की तरफ रवाना हुए थे और आप ज़ुहर की नमाज़ आपने ज़ुल्हुलैफ़ा में पढ़ी थी, उसके बाद आपने एहराम बांधा था। और 4 ज़िलहिज को आपने अपने असहाब के साथ, आप अपने सहाबा के साथ मक्के मुकर्रमा पहुँच गए थे। और योम आराफा 9 ज़िलहिज, योम आराफा जुम्मा के दिन आया था उस साल। और उसी दिन ये आयत मुबारक अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम नाजिल हुई थी कि अल्लाह ताला ने सूरह माईदा में नाजिल फरमाया कि आज के दिन मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारे दिन को मुकम्मल कर दिया है, कंप्लीट हो गया है दिन, कोई चीज़ बाकी नहीं रही, सब अहकाम और सब शराय अहकाम और सब तफसीलात नाजिल की जा चुकी हैं। हज के अहराम को मनसूख करके उम्रा करार देने में फुकहा का इख्तलाफ। कोई अगर हज का एहराम बांध कर जाए और उसको मनसूख करके अगर उम्रा कर ले तो इस सिलसिले में क्या हुक्म है, फुकहा के अक़वाल पेश कर रहे हैं। नीज़ अल्लामा आइनी लिखते हैं, हदीस इमाम अहमद बिन हम्बल दाऊद ज़ाहिरी और उनके असहाब ने ये मसला निकाला है, ये हुक्म मुस्तंबत किया है कि हज को फ़स्ख करके यानी हज को ख़त्म करके उसको उम्रा करार देना जायज़ है, क्योंकि इस हदीस शरीफ में ज़िक्र किया गया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिन मुसलमानों के पास क़ुरबानी का जानवर नहीं है, जो एहराम बांध कर निकले और क़ुरबानी का जानवर साथ नहीं लाए, वो अपने एहराम को उम्रा का एहराम करार दे लें, यानी अपने हज के एहराम को उम्रे का एहराम करार दें और उम्रा कर लें। अलबत्ता जिनके साथ हदी है, क़ुरबानी का जानवर है, वो हज के एहराम को बाकी रखें। जुम्हूर उलमा यानी अक्सर उलमा और सहाबा वगैरह के नज़दीक ये दुरुस्त नहीं है। जुम्हूर ने यानी अक्सर उलमा ने इस हदीस का ये जवाब दिया है कि यह हुक्म नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के साथ ख़ास है और आजकल यानी सहाबा के बाद ये अमल जायज़ नहीं है, ये सहाबा के लिए ख़ास है। उसकी दलील ये है, सुलेम बिन असद बयान करते हैं कि हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह अन्हु कहते थे, जिसने हज का एहराम बांधा फिर उसको फ़स्ख करके उम्रा कर दिया यानी हज के एहराम को उम्रे का एहराम करार दे दिया, तो ये सिर्फ़ उन सवारों के लिए जायज़ था जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। हारिस बिन बिलाल अपने वालिद से रिवायत करते हैं कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज को फ़स्ख करके उम्रा करार देना सिर्फ़ हमारे साथ ख़ास है या हमारे बाद आने वालों के लिए भी जायज़ है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बल्कि ये सिर्फ़ तुम्हारे साथ ख़ास है। ये रिवायतें सुनन अबी दाऊद, सुनन नसाई, सुनन इब्ने माजा वगैरह में मौजूद हैं। हज़रत इब्ने अब्बास और हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हुम ने इस मसले में तमाम सहाबा से इख्तलाफ़ किया। इन दोनों का कौल अलग है और अक्सर सहाबा और जमहूर का कौल अलग है। बाब नंबर 4, बाबुन फ़ीकम यकसरुस्सलाता, नमाज को कसर करने की कम से कम मुद्दत, कि अगर कोई सफ़र करे अपने मकाम से निकल कर तो कितने दिन अगर वो ठहरने की नियत करे तो उस वक़्त कसर कर सकता है, और कितने से कम मुद्दत कसर की, जिसमें 4 रकात वाली नमाज 2 रकात पढ़ी जाएगी, उसकी कम से कम मुद्दत कितनी है? मसम्मन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़रा यौमन व लैलतन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन और एक रात की मसाफत को भी आपने सफ़र का नाम दिया, सफ़र फरमाया। वकान इब्न उमर व इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा यक़सुरानी व युफ़्तिरानी फ़ी अरबाअति बुरूदिन व हिया 16 फ़रसखन, और हज़रत इब्न उमर और हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुम 4 बुर्द की मसाफत में भी नमाज को कसर करते थे और रोज़ा इफ्तार करते थे, यानी हालत सफ़र में रोज़ा नहीं रखते थे। और 4 बुर्द क्या हैं? ये 16 फ़रसख यानी 38 शराई मील, जैसा कि इसकी तफसील गुजर चुकी है कि मुद्दत कसर कम से कम कितनी है अहनाफ के पास और दीगर अइमा के पास, इसी तरह कितने किलोमीटर का सफ़र करने पर शरान मुसाफिर कहलाता है, ये सब तफसीलात इससे पहले गुजर चुकी है। हालत सफ़र में रोज़ा न रखने का हुक्म है और इसी तरह नमाज 4 रकात वाली नमाज 2 रकात पढ़ने की ये शरीयत की तरफ से इजाज़त है।
अता बिन अबी रबाह बयान करते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर और हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा दो दो रकात नमाज़ पढ़ते थे और चार बुर्द या उससे ज़ायद मसाफत में रोज़ा इफ्तार करते थे। यानी ये दोनों सहाबा का अमल ये था कि ये लोग 38 शराई मील का सफ़र करते तो चार रकात वाली नमाज दो रकात पढ़ते और रोज़ा न रखते थे, क्योंकि लैसा मिनल बिर्री अस्सियामु फिस सफ़र का हुक्म है। बताया गया हदीस में कि सफ़र में रोज़ा रखना नेकी नहीं है, यानी हालत सफ़र में मुसाफिर को इजाज़त है कि वो रोज़ा छोड़ दे, लेकिन बाद में उसकी क़ज़ा उस पर लाजिम है। मिसाल के तौर पर अगर कोई रमज़ान में सफ़र करे तो उसको इख्तियार है, इजाज़त है रोज़ा ना रखे। अगर रोज़ा रख ले अजीमत को इख्तियार करते हुए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर रोज़ा ना रख सके ना रखे तो उसका मुआखज़ा उसकी गिरफ्त नहीं होगी, अलबत्ता उस रोज़े की क़ज़ा उस पर सफ़र ख़त्म होने के बाद लाजिम होगी। हदीस नंबर 1086। हदसना इसहाक़ इब्न इब्राहिम अलहमदली क़ाल क़ुल्तु ली अबी उसामा हदसकुम उबैदुल्लाह अन्नाफ़ी अन इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल ला तुसाफिरिल मरअतु थलासत अय्यामिन इल्ला मअज़ी महरमिन। इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैहि रिवायत करते हैं हमें इसहाक़ बिन इब्राहिम हमदली ने हदीस बयान की, उन्होंने बयान किया मैंने अबू उसामा से कहा तुम्हें उबैदुल्लाह ने हदीस बयान की है नाफ़े से, उन्होंने हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा से कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कोई खातून कोई औरत 3 दिन का सफ़र बग़ैर महरम के ना करे, यानी जो खातून भी सफ़र करे उसको उसके साथ उसका महरम होना चाहिए सफ़र में, वालिद या भाई या शौहर या बेटा। हदीस मज़कूर के रिजाल इस हदीस की सनद में जो रावी हैं, नंबर 1 इसहाक़ बिन राहवे, नंबर 2 अबू उसामा हम्माद बिन उसामा लैसी, नंबर 3 उबैदुल्लाह बिन उमर उमरी, नंबर 4 नाफ़ मौला इब्न उमर, नंबर 5 हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा। बग़ैर महरम के औरत के सफ़र हज में फ़ुकहा के मज़ाहिब। अगर औरत के साथ कोई महरम ना हो तो क्या औरत हज कर सकती है, हज के लिए सफ़र कर सकती है? इस सिलसिले में फ़ुकहा के मसालिक उनके अकवाल बयान करते हुए अल्लामा बदरुद्दीन महमूद बिन अहमद आइनी हनफ़ी लिखते हैं इस हदीस से इमाम आज़म अबू हनीफ़ा और उनके अस्हाब और फ़ुकहा ने और फ़ुकहा और अस्हाब हदीस यानी मुहदिसीन ने यह दलील पेश की है कि औरत पर हज के वाजिब होने के लिए ये शर्त है कि उसके साथ उसका शौहर या महरम हो, जबकि उस औरत और मक्के के दरमियान 3 दिन और 3 रातों की मसाफत हो। इब्राहिम नखाई, हसन बसरी, सुफियान सौरी और आमश का भी यही कौल है कि औरत पर हज उस वक़्त वाजिब है, औरत पर हज वाजिब होने की एक शर्त यह है कि उसके साथ महरम हो, महरम वालिद, उसके साथ वालिद हो सफ़र में, या शौहर हो या भाई हो या बेटा हो। अगर ये एतराज़ किया जाए कि यह हदीस उन सफ़रों पर महमूल है जो फ़र्ज़ ना हो, इसलिए हज का सफ़र इसमें दाखिल नहीं है, तो इसका जवाब यह है कि इस हदीस के अल्फाज आम हैं और इसमें महरम के बग़ैर हर उस सफ़र से मना फरमाया जो 3 दिन और 3 रातों की मसाफत पर मुश्तमिल हो। उसकी तायद इस हदीस से होती है। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह फरमाते हुए सुना कि कोई मर्द किसी औरत के साथ हरगिज़ तन्हाई में ना रहे मगर उसके साथ उसका महरम हो, और कोई औरत बग़ैर महरम के सफ़र ना करे। फिर एक शख्स ने खड़े होकर अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी अहलिया हज के लिए निकली है और मेरा नाम फ़लाँ फ़लाँ गज़वे में लिखा हुआ है, फ़लाँ जो दुश्मन इस्लाम से जो जंग करना है उसके मुजाहिदीन में मेरा नाम लिखा हुआ है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जाओ अपनी बीवी के साथ हज करो। तो इस हदीस से मालूम हुआ कि हज के सफ़र के लिए भी औरत तन्हा नहीं जा सकती, उसके साथ उसका महरम होना शर्त है। इसीलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सहाबी को जंग में जाने से मना करके आपने बीवी के साथ हज के लिए रवाना होने की आपने उनको तलकीन की, उनको हुक्म दिया। यह हदीस इस बात की दलील है कि औरत शौहर या महरम के बग़ैर हज के लिए ना जाए, वरना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूँ फरमाते उसको तुम्हारे साथ की क्या ज़रूरत है, वो दूसरे मुसलमानों के साथ है, लिहाजा तुम गज़वे में जाओ, जंग में शिरकत करो जिसमें तुम्हारा नाम लिखा हुआ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको गज़वे में जाने का हुक्म नहीं दिया बल्कि उनको अपनी बीवी के साथ हज के लिए जाने का हुक्म दिया। तो इसमें इस बात की दलील है, ये इस बात की वाज़ह और सरीह दलील है कि औरत बग़ैर शौहर या बग़ैर महरम के हज को नहीं जा सकती। इमाम शाफ़ी और इमाम मालिक का यह मसलक है कि औरत
فرض حج کے لیے بغیر شوہر یا محرم کے جا سکتی ہے. جو حج چونکہ حج زندگی میں عمر میں صرف ایک مرتبہ فرض ہے, اگر فرض حج ہے تو امام مالک اور امام شافعی کے پاس عورت بغیر شوہر یا بغیر محرم کے بھی عورتوں کی جماعت کے ساتھ حج کو جا سکتی ہے, اگر نفل حج ہو تو نہیں جا سکتی, خواہ اس کے اور مکے کے درمیان سفر کی مسافت, سفر کی مدت ہو یا نہ ہو. یہ دونوں حضرات کہتے ہیں کہ اس حدیث میں جو بغیر محرم کے سفر کی ممانعت ہے وہ ان سفروں کے لیے ہے جو واجب نہ ہوں. ظاہری یا یعنی ظاہری حدیث پر عمل کرنے والوں کا مسلک یہ ہے کہ عورت ایک برید یعنی 12 شرعی میل, ایک میل 12 شرعی میل سے کم کا سفر بغیر محرم کے نہیں کر سکتی, اور ایک برید یا اس سے زائد کا سفر بغیر محرم کے. اچھا, ظاہری حدیث پر عمل کرنے والے حضرات کا مسلک یہ ہے کہ عورت ایک برید یعنی 12 شرعی میل سے کم کا سفر بغیر محرم کے کر سکتی ہے. 12 میل سے اگر کم ہو مسافت تو بغیر محرم کے سفر کر سکتی ہے, اور ایک برید یعنی 12 میل یا اس سے زائد کا اگر سفر ہو تو پھر عورت بغیر محرم کے وہ سفر نہیں کر سکتی. اگر یہ اعتراض کیا جائے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا بغیر محرم کے سفر کرتی تھیں اور ایک جماعت نے اس سے یہ استدلال کر کے کہا کہ عورت بغیر محرم کے سفر کرتی ہے کر سکتی ہے, تو اس کا جواب یہ ہے کہ تمام لوگ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے محرم تھے, کیونکہ وہ تمام مومنوں کی ماں ہیں, وہ جس مومن کے ساتھ بھی سفر کرتی وہ ان کا محرم ہوتا. یہ حکم دوسری عورتوں کے لیے نہیں ہے, کیونکہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا شمار امہات المؤمنین میں ہوتا ہے, مومنوں کی ماؤں میں, لہذا سب ان کے لیے محرم ہیں, لیکن دوسری عورتوں کے لیے یہ حکم نہیں لگایا جا سکتا. یہی حدیث شریف شرح صحیح مسلم حدیث نمبر 3159 جلد 3 صفحہ 650 پر بھی بیان کی گئی ہے. وہاں اس کی تشریح کے حسب ذیل عنوان ہے, یعنی حضرت علامہ غلام رسول سعیدی صاحب نے اس حدیث کی تشریح شرح صحیح مسلم میں بھی فرمائی, اور وہاں انہوں نے یہ عنوان یہ عناوین قائم کیے. نمبر 1, زوج یا محرم, زوج یعنی شوہر, شوہر یا محرم کے بغیر عورت کے سفر میں شوافع کا نظریہ. نمبر 2, شوہر یا محرم کے بغیر عورت کے سفر میں مالکیہ کا نظریہ, یعنی مالکیہ کے اقوال. نمبر 3, شوہر یا محرم کے بغیر عورت کے سفر میں حنابلہ کا نظریہ. نمبر 4, عورت کے سفر حج میں احناف کا نظریہ. نمبر 5, عورت کے سفر کے بارے میں مختلف روایات کے جوابات. نمبر 6, زمانہ امن میں, اگر امن کا زمانہ ہو, کوئی خوف اور کوئی فتنہ, کوئی جنگ نہ ہو, امن کے زمانے میں عورت کے تنہا سفر کرنے کی تحقیق, امن کے زمانے میں آیا عورت تنہا سفر کر سکتی ہے یا نہیں. نمبر 7, بذریعہ ہوائی جہاز, بذریعہ پلین, عورت کے بغیر محرم کے حج پر جانے کی تحقیق. موجودہ زمانے میں جو ذرائع ہیں سفر کے, اس کے ذریعے کیا عورت بغیر محرم کے حج کو جا سکتی ہے یا نہیں. یہ بحث شرح صحیح مسلم جلد 3 صفحہ 654 سے لے کر 672 تک ذکر کی گئی ہے, تقریباً 20 صفحات کے قریب اس کی تشریح کی گئی. حدیث نمبر 1087, حدثنا مسدد قال حدثنا یحیی عن عبید اللہ عن نافع عن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تسافر المرأة الا معها ذو محرم. تابعه احمد عن ابن المبارك عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں, ہمیں مسدد نے حدیث بیان کی, انہوں نے کہا ہمیں یحییٰ نے حدیث بیان کی, عبید اللہ سے انہوں نے, نافع سے انہوں نے, حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما سے انہوں نے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی, آپ نے فرمایا کوئی خاتون کوئی عورت بغیر محرم کے سفر نہ کرے. عبید اللہ کی امام احمد نے مطابعت کی ہے, عبداللہ بن مبارک سے انہوں نے, نافع سے انہوں نے, حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما سے اور انہوں نے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی. اس حدیث کی تفصیلی شرح تشریح صحیح بخاری حدیث نمبر 1086 میں گزر چکی. حدیث نمبر 1088, حدثنا آدم قال حدثنا ابن ابی ذئب قال حدثنا سعید المقبوری عن ابیہ عن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا یحل لامرأة تؤمن باللہ والیوم الآخر ان تسافر مسیرۃ یوم و لیلۃ ليس معها حرمۃ
تابعه يحيى بن ابي كثير وسهيل ومالك عن المقبور عن ابي هريره رضي الله عنه. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں، ہمیں آدم نے حدیث بیان کی انہوں نے کہا، ہمیں ابن ابی ذئب نے حدیث بیان کی انہوں نے کہا، ہمیں سعید مقبری نے حدیث بیان کی خود اپنے والد سے، انہوں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو عورت اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتی ہو، آخری دن پر یعنی قیامت کے دن پر ایمان رکھتی ہو، یقین رکھتی ہو، اس کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ بغیر محرم کے ایک دن اور ایک رات کا سفر کرے. ابن ابی ذئب کی یحییٰ بن ابی کثیر اور سہیل اور مالک نے متابعت کی ہے، مقبوری سے انہوں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کی. بغیر محرم کے عورت کے سفر کی ممانعت کی مختلف احادیث میں علامہ ابن بطال کی تطبیق، یعنی عورت بغیر محرم کے سفر نہیں کر سکتی، سلسلے میں مختلف روایتیں ہیں اور روایتوں کا اختلاف، اس میں توجیہ اور تطبیق، یعنی اس اختلاف کو کس طرح دور کیا جا سکتا ہے. علامہ ابن بطال ان روایتوں کے درمیان تطبیق دیتے ہوئے کہتے ہیں، علامہ ابو الحسن علی بن خلف ابن بطال مالکی کہتے ہیں، بغیر محرم کے عورت کے سفر کی ممانعت میں احادیث مختلف ہیں کہ عورت بغیر محرم کے سفر کر سکتی ہے یا نہیں. ایک دن اور ایک رات کے سفر کی بھی ممانعت ہے، اور بعض روایات میں دو دن کے سفر کی بھی ممانعت ہے، اور بعض روایات میں تین دن کے سفر کی بھی ممانعت ہے. ایک دن کا سفر، دو دن کا سفر، تین دن کا سفر، اس طرح احادیث میں اختلاف وارد ہے. ان مختلف احادیث میں تطبیق کی صورت بتاتے ہوئے کہتے ہیں کہ ان احادیث میں تطبیق اس طرح دی جا سکتی ہے کہ یہ احادیث مختلف سائلین کے جواب میں ہیں. سوال کرنے والے مختلف تھے تو ان کے حالات کے لحاظ سے جواب دیا گیا. ایک سائل نے پوچھا، سوال کرنے والے نے سوال کیا کہ کیا عورت ایک دن اور ایک رات کا سفر بغیر محرم کے کر سکتی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں. پھر دوسرے پوچھنے والے نے پوچھا، کیا عورت دو دن کی مسافت کا سفر بغیر محرم کے کر سکتی ہے؟ تو آپ نے فرمایا نہیں. پھر تیسرے شخص نے پوچھا، کیا عورت تین دن کی مسافت کا سفر بغیر محرم کے کر سکتی ہے؟ تو آپ نے فرمایا نہیں. پس ہر صحابی نے اس حدیث کی روایت کیا جو اس نے سنی تھی. ان میں کوئی تعارض ہے نہ کوئی حدیث منسوخ ہے، یعنی بظاہر اختلاف پایا جاتا ہے لیکن دراصل دیکھا جائے تو حقیقت میں کوئی اختلاف نہیں ہے اور کوئی حدیث منسوخ بھی نہیں ہے، کیونکہ اصل یہ ہے کہ عورت بالکل سفر نہ کرے اور نہ کسی غیر محرم کے ساتھ تنہائی میں رہے. کیونکہ کسی شخص کا اجنبی عورت کے پاس ایک رات میں داخل ہونا یا تین راتوں میں داخل ہونا برابر ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی مرد کسی عورت کے ساتھ خلوت میں تنہائی میں نہ رہے، ایسا مرد جو اس کا محرم نہ ہو. بغیر محرم کے عورت کے سفر کی ممانعت کی مختلف احادیث میں مصنف کی تطبیق. علامہ غلام رسول سعیدی صاحب کہتے ہیں، میں کہتا ہوں کہ ان احادیث میں بہرحال تعارض ہے، اختلاف ہے، یہ اور بات ہے کہ علامہ ابن بطال اس تعارض کو دور نہیں کر سکے، اور میں اللہ تعالیٰ کی توفیق اور اس کی تائید سے یہ کہتا ہوں کہ ابتدائے اسلام میں مدینہ میں مسلمان کم تعداد میں تھے اور مسلمان ضعیف تھے، کمزور تھے، بے سر و سامان تھے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو بغیر محرم کے ایک دن کے سفر سے منع کیا. پھر جب مسلمانوں کی تعداد کچھ بڑھ گئی، زیادہ ہو گئی، اور وہ بنسبت پہلے کے، یعنی پہلے کی بنسبت طاقتور ہو گئے، قوی ہو گئے، اور خطرات بھی کم ہو گئے، تو آپ نے عورت کو بغیر محرم کے دو دن کے سفر سے منع فرمایا. پھر فتح مکہ کے بعد جب مسلمانوں کی تعداد بہت زیادہ ہو گئی اور مسلمانوں کو شوکت اور غلبہ حاصل ہو گیا، مسلمانوں کو طاقت اور عزت مل گئی، غلبہ حاصل ہو گیا، پاور حاصل ہو گیا، تو آپ نے عورت کو محرم کے بغیر تین دن کی مسافت کے سفر سے منع فرمایا. متعدد خواتین کے ساتھ، یعنی کئی خواتین کے ساتھ عورت کے سفر حج پر، علامہ ابن بطال کا استدلال اور مصنف کا جواب. یعنی خواتین کی ایک جماعت کے ساتھ کیا عورت سفر حج کے سفر پر جا سکتی ہے یا نہیں؟ اس کے بعد علامہ ابن بطال لکھتے ہیں، فقہ احناف نے، علامہ ابن بطال کی دلیل ہے وہ، ہاں ان کی دلیل، پھر مصنف کا جواب کہ عورت متعدد خواتین کے ساتھ، یعنی اگر عورتوں کا قافلہ جا رہا ہو تو کیا ان کے ساتھ شامل ہو کر عورت حج کو جا سکتی ہے؟ تو اس سلسلے میں علامہ ابن بطال لکھتے ہیں، حنفی فقہا نے حضرت ابن عمر اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہم کی حدیث سے یہ دلیل پیش کی کہ عورت کے لیے جائز نہیں ہے
कि वह बग़ैर महरम के हज के सफ़र के लिए जाए। और इमाम मालिक और इमाम शाफई वगैरह ने कहा है कि जब औरत के साथ कई ख़वातीन हों, ख़वातीन का एक काफ़िला हो, एक जमात हो, तो वह बग़ैर महरम के भी हज के सफ़र पर, फ़र्ज़ हज के सफ़र पर जा सकती है। और मुहल्लब ने कहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो इरशाद है कि कोई औरत बग़ैर महरम के एक दिन और एक रात का सफ़र न करे, इस हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सफ़र से मना किया है जो उन पर लाजिम नहीं है और उनके लिए उस सफ़र को तर्क करना जायज़ है, मतलब वो सफ़र तर्क कर सकती हैं। और क्या तुम नहीं देखते कि इमाम मालिक ने कहा कि औरत बग़ैर महरम के कई ख़वातीन के साथ जा सकती है, क्योंकि जब कई ख़वातीन उसके साथ होंगी तो फिर ख़तरा कम हो जाएगा, कोई फितने और डर की बात नहीं होगी। मैं कहता हूँ, अल्लामा ग़ुलाम रसूल सईदी साहब फरमाते हैं कि मैं कहता हूँ कि हम बग़ैर महरम के हज की ममानात में बाब साबिक में ये इससे पहले के बाब में ये सरीह हदीस पेश कर चुके हैं। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कोई औरत बग़ैर महरम के सफ़र न करे। फिर एक शख्स ने खड़े होकर अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी बीवी मेरी अहलिया हज के लिए निकली है और मेरा नाम फ़लाँ फ़लाँ जंग में लिखा हुआ है, फ़लाँ जंग की जो तैयारी हो रही है उसके मुजाहिदीन में, उसके शिरकत करने वालों में मेरा नाम लिखा हुआ है। तो आपने फरमाया जाओ अपनी बीवी के साथ हज करो, यानी तुम्हारा नाम अगरचे के लिख दिया गया है मुजाहिदीन में, लेकिन इससे अहम तुम्हारे लिए तुम्हारी अहलिया के साथ सफ़र करना है, क्योंकि कोई औरत बग़ैर महरम के तन्हा सफ़र न करे, उसके साथ उसका शौहर हो या उसके साथ उसका महरम हो। अगर सफ़र हज बग़ैर महरम के करना जायज़ होता तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस औरत के शौहर को जिहाद पर जाने देते और उनको उनकी बीवी के साथ हज पर न भेजते। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा नहीं किया तो इसे मालूम हुआ कि किसी औरत का अपने शौहर या महरम के बग़ैर हज पर हज के लिए जाना जायज़ नहीं है। और इमाम मालिक और इमाम शाफई ने जो कहा है कि जब कोई औरत कोई खातून कई ख़वातीन के साथ जाएगी, ख़वातीन के काफ़िले के साथ जाएगी, तो फिर उसको ख़तरा नहीं होगा, उन्होंने सरीह हदीस के मुकाबले में क़ियास पर अमल किया है और ये दुरुस्त नहीं है। इसके मुकाबले में इमाम आज़म अबू हनीफ़ा और उनके असहाब का अमल दुरुस्त है और सही हदीस पर मबनी है। बाब नंबर 5, बाबुन यक्सुरु इज़ा खरजा मिन मौदिही, सही हदीस पर मबनी है, यानी सही हदीस पर उन्होंने अमल किया। बाब नंबर 5, बाबुन यक्सुरु इज़ा खरजा मिन मौदिही, जब कोई शख्स अपनी जगह यानी हदूद शहर से बाहर निकले तो वो मुसाफिर कहलाता है, कसर करे। शहर की आबादी से जब कोई बाहर निकल जाए, अगरचे के 72 किलोमीटर तक ना पहुंचा हो, लेकिन शहर को अगर पार कर ले तो उसके ऊपर मुसाफिर का इतलाक़ होगा, लिहाजा वो उसी वक़्त से 4 रकात वाली नमाज 2 रकात पढ़ सकता है। वखरज अलीयुन अलैहिस्सलाम फ़क़सर वहुवा यरल बुयूत फलम्मा रजअ क़ील लहू हाज़िहिल कूफ़तु क़ाला ला हत्ता तदख़ुलहा, हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु सफ़र के लिए निकले तो उन्होंने नमाज कसर की, 4 रकात वाली नमाज 2 रकात पढ़ी, हालांकि वो मकानों को देख रहे थे, यानी अभी मुकम्मल शहर के बाहर नहीं हुए थे, पार नहीं हुए थे, कुछ मकानात नज़र आ रहे थे, उसके बावजूद आपने कसर की नमाज 4 रकात वाली नमाज 2 रकात पढ़ी। जब आप वापस आए तो आपसे कहा गया ये कूफा है, तो उन्होंने कहा नहीं, हत्ता कि हम उसमें दाखिल हो जाएँ, यानी शहर के अंदर दाखिल होने तक भी हम मुसाफिर ही कहलाएँगे। अली बिन रबीअतुल असदी बयान करते हैं, हम हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ कूफा से निकले। ये जो इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैह ने ये तालिकन जो हदीस बयान की हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु का अमल, इस सिलसिले में और अहादीस शरीफा पेश कर रहे हैं। हज़रत अली बिन रबीअ असदी बयान करते हैं, हम हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ कूफा से निकले और हम कूफा की तरफ देख रहे थे, अभी कूफा हम पूरा पार नहीं हुए थे, हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने 4 रकात वाली नमाज 2 रकात पढ़ी, फिर वापस आए, फिर 2 रकात नमाज पढ़ी, इस हाल में कि वो बस्ती की तरफ देख रहे थे, अभी बस्ती पूरी हम पार नहीं हुए थे। हमने उनसे कहा क्या आप 4 रकात नमाज नहीं पढ़ते, तो आपने फरमाया नहीं, हत्ता कि हम उसमें दाखिल हो जाएं, यानी जब हम अपने वतन में मुकम्मल तौर पर दाखिल ना हो जाएं, अभी बस्ती का आगाज़ हो, शहर का आगाज़ हो, तब भी हम मुसाफिर ही हैं। अबू हर्ब बिन अबिल असद दोअली बयान करते हैं कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु जब बसरा से निकले तो उन्होंने झोपड़ियाँ देखी, बस उन्होंने कहा अगर ये झोपड़ियाँ ना होती तो हम 2 रकात नमाज पढ़ते, यानी हम अब शहर में दाखिल हो चुके हैं, हम पर सफ़र का इतलाक़ नहीं होगा।
हम पर मुसाफिर का इतलाक़ नहीं होगा। अबू हर बिन अबिल असद वली बयान करते हैं कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु बसरा से निकले, पर जोहर की नमाज़ 4 रकात आपने अदा की। फिर फरमाया, जब हम इन झोपड़ियों से निकल जाएंगे, यानी इनसे आगे बढ़ जाएंगे, बस्ती के बाहर निकल जाएंगे, तो फिर हम 4 रकात वाली नमाज़ 2 रकात पढ़ेंगे। अली बिन रबिया बयान करते हैं कि हम हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ निकले, हम शाम का कस्द कर रहे थे, मुल्के शाम को जाने का इरादा था, बस हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने 2-2 रकात नमाज़ पढ़ी, यहाँ तक कि जब हम वापस आए और हमने कूफा की तरफ़ देखा, जबकि नमाज का वक्त हो गया था, तो हमने कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, ये कूफा है, अब हम नमाज़ पूरी पढ़ें। हज़रत अली ने फरमाया, नहीं, हत्ता कि हम कूफा में दाखिल हो जाएं। अभी हम सफ़र में ही हैं, कूफा में जब तक हम दाखिल ना हो जाएं उस वक़्त तक हम मुसाफिर हैं, लिहाजा 4 रकात वाली नमाज़ 2 रकात ही पढ़ेंगे। इन आसार यानी सहाबा के अक़वाल का ख़ुलासा ये है कि जब कोई इंसान अपने शहर से निकलकर किसी दूसरे शहर जाने का इरादा करे, सफ़र का इरादा करे, तो जब तक अपने शहर की हदूद से नहीं निकलेगा पूरी नमाज़ पढ़ेगा। हदूद शहर में जब तक हो वो, उस वक़्त तक पूरी नमाज़ पढ़ेगा, और जब अपने शहर वापस आएगा तो जब तक अपने शहर में दाखिल नहीं होगा नमाज को कसर करेगा, 4 रकात वाली नमाज 2 रकात पढ़ेगा। हदीस नंबर 1099, हदसन अबू नुआम क़ाल हदसन सुफियान अन मोहम्मद इब्न मुनकदरी व इब्राहिम इब्न मैसरा अन अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाला, सल्लैतु ज़ुहरा मअ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल मदीनति 4 वल असर व बिदिल हुलैफति रकअतैन। इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैहि रिवायत करते हैं, हमें अबू नुआम ने हदीस बयान की, उन्होंने कहा, हमें सुफियान ने हदीस बयान की मोहम्मद बिन मुनकदिर से और इब्राहिम बिन मैसरा से, उन्होंने हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से उन्होंने बयान किया कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जहर की नमाज़ मदीने मुनव्वरा में 4 रकात पढ़ी, यानी सफ़र के लिए रवाना हुए तो 4 रकात नमाज़ पढ़ी जहर की, और ज़ुल्हलैफ़ा पहुँचे तो ज़ुल्हलैफ़ा में असर की नमाज़ 2 रकात पढ़ी, यानी मुसाफिर हो गए थे, सफ़र की मुद्दत शुरू हो गई थी, इसीलिए जब अपने मकाम से रवाना हुए तो 4 रकात पढ़े, फिर जब सफ़र शुरू हो गया तो ज़ुल्हलैफ़ा में असर की नमाज़ का वक्त आया तो 4 रकात वाली नमाज़ आपने 2 रकात अदा की। हदीस मज़कूर के रिजाल, इस हदीस की सनद में जो रावी हैं अबू नुआम फ़ज़ल बिन दुकैन हैं, नंबर 2 सुफियान सौरी, नंबर 3 मोहम्मद बिन मुनकदिर बिन अब्दुल्ला अल-क़रशी तैमी मदनी हैं, यह सन 130 हिजरी में इनका इंतकाल हुआ, नंबर 4 हज़रत इब्राहिम बिन मैसरा, नंबर 5 हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु। शहर के हदूद और मुजाफा से निकलने के बाद नमाज को कसर किया जाएगा। अगर कोई सफ़र का इरादा करे और अपने शहर के हदूद से बाहर निकल जाए तो फिर वह उस वक़्त 4 रकात वाली नमाज 2 रकात पढ़ सकता है। अल्लामा अबुल हसन इब्न बत्ताल रहमतुल्लाहि अलैह लिखते हैं, तमाम फुकहा का इस बात पर इत्तेफाक है कि मुसाफिर उस वक्त नमाज को कसर करेगा, उस वक़्त 4 रकात वाली नमाज 2 रकात पढ़ेगा, जब वो शहर के मुजाफात यानी शहर के अतराफ व अकनाफ और उसकी हदूद से बाहर निकल जाए, शहर के पार हो जाए, आबादी से आगे बढ़ जाए, तो उस वक़्त से ही वो 4 रकात वाली नमाज 2 रकात पढ़ेगा। बास ताबाइन ने कहा कि शहर के मकाना से निकलने से पहले नमाज को कसर करे, यानी बास ताबाइन का ये कौल है कि पूरा शहर पार होने से पहले अब भी कुछ मकाना नज़र आ रहे हों तब भी उसका सफ़र शुरू हो चुका है, वो नमाज कसर कर सकता है। उनके इस कौल को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल मुबारक से रद्द किया गया, क्योंकि आपने मदीने में जहर की नमाज़ पढ़ी तो 4 रकात पढ़ी, क्योंकि आप अभी अपने वतन में थे, और ज़ुल्हलैफ़ा में पहुँच कर आपने नमाज को कसर किया, यानी तकरीबन जहर की नमाज़ पढ़ने के बाद जब निकले तो एक अच्छा खासा सफ़र करने के बाद, अच्छी खासी मुद्दत सफ़र की तय करने के बाद आपने असर की नमाज़ को कसर किया, 4 रकात वाली नमाज को 2 रकात पढ़ा। और नमाज को कसर करना उस वक़्त लाजिम है जब इंसान शहर या बस्ती के मकानों से आगे बढ़ जाए, उससे पहले नमाज को कसर करना यानी 4 रकात वाली नमाज 2 रकात पढ़ना जायज़ नहीं है, क्योंकि सफ़र में अमल और नीयत की ज़रूरत है, और ये इकामत की तरह नहीं है, यानी सफ़र में अमल भी करना चाहिए और नीयत की भी ज़रूरत पड़ती है। सफ़र का मामला हज़र की तरह नहीं है जिसमें सिर्फ नीयत काफ़ी है, अमल की ज़रूरत नहीं है। हदीस नंबर 1090, हदसना अब्दुल्लाह इब्न मोहम्मद क़ाल हदसना सुफियान अनि ज़ुहरी अन उरवा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा क़ालत, अस्सलातु अव्वलु मा फ़ुरिदत रकअतानि फ़ुक़िरत सलातु सफ़री व उतिम्मत सलातुल हज़री, क़ाल अज़ुहरी फ़क़ुलतु लि उरवा मा बालु आयशा तुतिम्मु क़ालत तअव्वलत मा तअव्वला उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैह रिवायत करते हैं, हमें अब्दुल्ला बिन मोहम्मद ने यह हदीस बयान की, उन्होंने कहा,
हमें सुफियान ने हदीस बयान की जहरी से, उन्होंने उर्वा से, उन्होंने हज़रत आयशा रदी अल्लाह अन्हा से रिवायत की, उन्होंने कहा कि सबसे पहले नमाज दो रकात फ़र्ज़ की गई। इब्तदा में जब नमाज की फ़र्जियत का हुक्म नाजिल हुआ तो जहर असर और ईशा की नमाज भी दो रकात थी, पर सफ़र की नमाज बरकरार रही, यानी सफ़र में जहर असर और ईशा को बरकरार रखा गया, यानी दो दो रकात ही रखा गया, और हज़र की नमाज पूरी पढ़ी गई, यानी हज़र की नमाज में दो रकात का इजाफ़ा करके जहर असर और ईशा की नमाज को चार रकात कर दिया गया। जहरी ने कहा, मैंने उर्वा से पूछा, हज़रत आयशा रदी अल्लाहु अन्हा जो मीना में नमाज पूरी पढ़ती थी उसका क्या सबब था? हालांकि सफ़र में दो रकात नमाज पढ़ना है, लेकिन हज़रत आयशा रदी अल्लाहु अन्हा मीना में होती तो भी आप चार रकात नमाज पढ़ती थी। तो हज़रत उरवा ने कहा, हज़रत आयशा रदी अल्लाहु अन्हा ने वही तावील की थी जो हज़रत उस्मान रदी अल्लाहु अन्हु ने तावील की थी। इस हदीस की तशरीह के लिए सही बुखारी हदीस नंबर 1082 और 350 का मुताला करें, वहाँ इसकी मुकम्मल तशरीह गुजर चुकी। बाब नंबर 6, बाबुन युसल्लिल मगरिबा सलातन फिस सफ़र। नमाज में जो कसर का हुक्म है सिर्फ़ जहर असर और ईशा में है, मगरिब की नमाज तीन रकात है पूरी नमाज पढ़ी जाएगी, और फजर की नमाज दो रकात है वो भी पूरी पढ़ी जाएगी, एक रकात नहीं पढ़ी जाएगी। सफ़र में मगरिब की तीन रकात मुकम्मल पढ़ी जाएगी। हदीस नंबर 1091, हदसना अबुल यमानी क़ाला अखबरना शुआइबुन अन ज़ुहरी क़ाला अखबरनी सालिमुन अन अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा क़ाला रअयतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा अअजलहु सैरु फिस सफरी युअख्खिरु अल-मग़रिबा हत्ता यजमअ बैनहा व बैन अल-अशा। क़ाला सालिमुन व कान अब्दुल्लाह यफ़अलुहु इज़ा अअजलहु सैर। इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैहि रिवायत करते हैं, हमें अबुल यमान ने हदीस बयान की, उन्होंने कहा हमें शुआइब ने ख़बर दी जहरी से, उन्होंने कहा मुझे सालिम ने ख़बर दी अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाहु अन्हुमा से, उन्होंने बयान किया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा जब आपको सफ़र में जल्दी रवाना होता तो आप मगरिब को मुआखर कर देते, यानी मगरिब को थोड़ा लेट करके पढ़ते, यहाँ तक कि मगरिब और ईशा को जमा करके पढ़ते। सालिम ने कहा और हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाहु अन्हुमा को जब सफ़र में जल्दी रवाना होता तो आप भी ऐसा ही किया करते थे। हदीस मज़कूर के रिजालिस, हदीस की सनद के रावी हैं अबुल यमान हकम बिन नाफ़िया बहरानी नंबर 2, शुआइब बिन अबी हमज़ा नंबर 3, मोहम्मद बिन मुस्लिम बिन शिहाब ज़ुहरी नंबर 4, सालिम बिन अब्दुल्ला बिन उमर नंबर 5, लैस बिन साद नंबर 6, यूनुस बिन यजीद नंबर 7, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम। सफ़र में नमाज़ों को सूरतन जमा करने के मुतालिक अहादीस, यानी हर एक नमाज का एक वक्त मुकर्रर है, उस नमाज को उसी वक्त में अदा करना है, एक नमाज के वक्त में दूसरी नमाज को नहीं पढ़ा जा सकता सिवाय हज के मौके के जहाँ पर एक जमा तकदीम है एक जमा ताखिर है। जमा तकदीम यानी जोहर की नमाज के वक्त में असर भी पढ़ने का हुक्म है सिर्फ एक मौके पर, हज के मौके पर, और एक जगह मगरिब की नमाज को उसके वक्त पर अदा नहीं करके ईशा की नमाज के वक्त दोनों नमाज़ों को क़ज़ा नहीं बल्कि अदा करना है जमात के साथ। ये सिर्फ हज में है जमा हकीकी माना में कि एक वक्त की नमाज में दूसरी नमाज को जमा करना, ये सिर्फ हज के मौके पर है अहनाफ के पास। तो सफ़र में नमाज़ों को सूरतन यानी बज़ाहिर ऐसा मालूम होता है कि एक नमाज को दूसरे नमाज के वक्त में पढ़ा गया लेकिन हकीकत में वैसा नहीं होता। इस सिलसिले में मुख्तलिफ अहादीस पेश करते हुए इब्ने बत्ताल मालिकी कहते हैं हज़रत इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा से इसी तरह सुन्नत मरवी है कि अगर आपको जल्दी सफ़र में जाना होता जल्दी रवाना होना होता तो आप एक नमाज को दूसरे नमाज के वक्त में जमा करके पढ़ते थे, और ये हर सफ़र मुबाह में जायज़ है इस तरह करना। हर सफ़र मुबाह यानी वो सफ़र जो मुबाह हो जिसकी इजाज़त हो शरान जो जायज़ हो। क्या तुम नहीं देखते कि हज़रत इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा ने कहा मैंने देखा कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सफ़र में जल्दी जाना होता तो मगरिब को लेट करते मुअख्खर करते यहाँ तक कि मगरिब और ईशा को जमा करके पढ़ते, दो नमाज़ों को एक साथ मिलाकर पढ़ते थे। ये हुक्म हर सफ़र में आम है, और जो ये दावा करे कि यह हुक्म बाद सफ़रों के साथ ख़ास है उसे उस पर दलील पेश करना, यानी जो इसके ख़िलाफ़ दावा करे उसके लिए दलील पेश करना ज़रूरी है, और उसे कहा जाएगा कि अल्लाह ताला ने रिस्क की तलाश में और दुश्मन इस्लाम से जिहाद के अहवाल एक साथ ज़िक्र फरमाए हैं। यानी सूरह मुज़म्मिल में अल्लाह ताला ने फरमाया वा आखरूना यद्रिबूना फिल अर्ज़ यब्तगूना मिन फ़ज़लिल्लाह, यानी वो लोग जो सफ़र करते हैं रोज़ी की तलाश में, और वा आखरूना युकातिलूना फ़ी सबीलिल्लाह, और दूसरे वो लोग जो अल्लाह की राह में जिहाद करते हैं। तो दोनों के अहवाल अल्लाह ताला ने एक साथ ज़िक्र फरमाया और उनसे तहज्जुद की नमाज के
वजूब को साकित कर दिया। ऐसे लोगों पर तहज्जुद की नमाज वाजिब नहीं है क्योंकि हालत सफ़र में है और सफ़र मशक्क़त की किस्म है। इरशाद रब्बानी है, अलिमा अल्लन तुहसूहु फताबा अलैकुम फ़क़्रउ मा तयस्सर मिनल क़ुरआन अलिमा अन सयकूनु मिनकुम मर्दा व आखरूना यद्रिबूना फिल अर्ज़ यब्तगूना मिन फ़ज़लिल्लाहि व आखरूना युक़ातिलूना फ़ी सबीलिल्लाह। सूरह मुज़म्मिल आयत नंबर 20। अल्लाह को इल्म है, अल्लाह को मालूम है कि तुम तहज्जुद की नमाज़ को हरगिज़ न निभा सकोगे, इसका एहतमाम न कर सकोगे, सो उसने तुम्हारी तौबा कबूल फरमाई। सो जितना कुरान पढ़ना तुम्हारे लिए आसान हो उतना कुरान पढ़ा करो। उसको ये भी मालूम है कि तुम में से बाज़ बीमार होंगे और बाज़ ज़मीन पर सफ़र करके अल्लाह के फ़ज़ल यानी रोज़ी को तलाश करेंगे और बाज़ अल्लाह के रास्ते में जिहाद करेंगे। अल्लाह ताला को इन सब का इल्म है, लिहाजा अल्लाह ताला ने तहज्जुद की नमाज को साक़ित करने में ज़मीन पर सफ़र करने और जिहाद को बराबर करार दिया कि जो लोग रोज़ी की तलाश में हैं, रिज़्क की तलाश में सफ़र कर रहे हैं, ये सफ़र मुबाह है, और जो जिहाद कर रहे हैं दुश्मनान इस्लाम के ख़िलाफ़ बरसरे पैकार हैं यानी लड़ने के लिए मैदान जंग में हैं, वो और ये लोग बराबर हैं। तो इससे मालूम हुआ कि सफ़र में कसर की रुख़्सत यानी 4 रकात वाली नमाज को 2 रकात पढ़ने की रुख़्सत लाजिम है यानी ज़रूरी है कसर करना। अल्लामा मोहम्मद बिन यूसुफ़ किरमानी शाफ़ई लिखते हैं, यह हदीस मगरिब और ईशा की नमाज़ों को जमा करने में इमाम शाफ़ई की दलील है कि मगरिब की नमाज़ को ईशा की नमाज तक मुअख्खर किया जाए, पोस्टपोन किया जाए उसको, और यह हुक्म तमाम सफ़रों के लिए आम है, चाहे वो रोज़ी की तलाश का सफ़र हो या जिहाद का सफ़र हो या इल्म हासिल करने का सफ़र हो। हाफिज़ इब्ने हजर असक़लानी रहमतुल्लाहि अलैह लिखते हैं, नाफिया बयान करते हैं कि हज़रत इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा सफ़िया बिनते अबी उबैद की ताज़ियत को जा रहे थे यानी उनको पुरसा देने के लिए जा रहे थे, उनका इंतकाल हो गया तो हज़रत इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा के साथ सफ़र में नाफे भी गए। वो अपनी ज़मीन पर जाने का इरादा कर रहे थे यानी वो अपने शहर को या अपनी बस्ती की तरफ जाने का इरादा कर रहे थे, वो बहुत जल्दी जा रहे थे। उनके साथ कुरैश का एक आदमी था जो उनको ले जा रहा था। सूरज डूब गया और उन्होंने नमाज नहीं पढ़ी यानी मगरिब की नमाज का वक्त हो गया, आपने मगरिब की नमाज नहीं पढ़ी हालांकि आप नमाज़ों की हिफाजत करते थे यानी वक्त पर नमाज अदा करने वाले थे। जब उन्होंने नमाज में ताखिर कर दी, लेट कर दी, तो मैंने अर्ज़ किया नमाज़ पढ़िए, अल्लाह आप पर रहम करे, यानी सूरज डूब गया है, मगरिब की नमाज का वक्त हो गया, आप नमाज़ पढ़िए, अल्लाह आप पर रहम करे। तो आपने मेरी तरफ़ मुड़कर देखा और सफ़र जारी रखा, यानी सिर्फ मेरी तरफ़ मुड़कर देखा और कुछ जवाब नहीं दिया, अपना सफ़र आपने जारी रखा, यहाँ तक कि जब शफक यानी मगरिब की नमाज़ का आखिरी वक्त आ गया, जिसके बाद फिर मगरिब की नमाज़ नहीं पढ़ी जा सकती अदा, जब शफक का आखिरी वक्त हो गया तो आप सवारी से उतरे, फिर आपने मगरिब की नमाज़ पढ़ी, फिर ईशा की इकामत कही, यानी जैसे ही मगरिब की नमाज़ का वक्त जब ख़त्म पर था उस वक़्त आपने मगरिब की नमाज़ पढ़ी और जैसे ही ईशा की नमाज का वक्त शुरू हुआ आपने ईशा के लिए इकामत कही, उस वक़्त शफक यानी वो मगरिब की नमाज़ का वक्त ख़त्म हो चुका था, शफक गायब हो चुकी थी, आपने हमको ईशा की नमाज़ पढ़ाई, फिर हमारी तरफ़ मुड़कर कहा जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जल्दी जाना होता था तो आप इसी तरह करते थे, यानी एक नमाज को उसके आखिरी वक्त में अदा करना, फिर उसके बाद फ़ौरन दूसरी नमाज का वक्त शुरू होते ही दूसरी नमाज को उसके अव्वल वक्त में अदा किया करते थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाफिज़ इब्न हजर ने लिखा है, ये एक और किस्सा है, मैं कहता हूँ कि ये अहादीस हमारे खिलाफ़ नहीं है, यानी शारह कहते हैं कि ये अहादीस अहनाफ के ख़िलाफ़ नहीं है क्योंकि इन अहादीस में जमाए सूरी का जिक्र है, सूरतन जमा है कि मगरिब की नमाज़ को मगरिब के वक्त में ही पढ़ा गया लेकिन आखिरी वक्त में पढ़ा गया, फिर जैसे ही मगरिब की नमाज़ का वक्त ख़त्म हुआ ईशा की नमाज़ का वक्त शुरू होते ही ईशा की नमाज़ पढ़ी गई। ये हकीकत में दो नमाज़ों को एक वक्त में अदा करना नहीं है बल्कि हर एक नमाज को उसके वक्त में अदा किया गया, फ़र्क़ यह है कि एक नमाज को उसके आखिरी वक्त अदा किया गया और दूसरी नमाज को उसके अव्वल वक्त में अदा किया गया। ये जमा सूरतन जमा है, देखने में बज़ाहिर ऐसा मालूम होता है कि एक ही वक्त में दो नमाज़ें अदा की गई लेकिन ऐसा नहीं है, बल्कि मगरिब की नमाज़ को उसके आखिरी वक्त में अदा किया गया और ईशा की नमाज़ को अव्वल वक्त अदा किया गया। जैसा कि सही बुखारी सुनन नसाई और सुनन अबी दाऊद की हदीसों में है, रहा एक नमाज के वक़्त दूसरी नमाज को जमा करके पढ़ना, ये जमाए हकीकी है यानी हकीकत में एक नमाज के वक्त में दो नमाज़ों को अदा करना है जमाए हकीकी कहलाता है और ये अहनाफ के पास जायज़ नहीं है। इस पर तफसीली बहस इंशाअल्लाह अनकरीब आएगी। ये हदीस शरह सही मुस्लिम 1518
जिल्द नंबर 2 सफ़ा 407 पर भी बयान की गई। इसकी तशरीह में दो नमाजों के जमा करने में मज़ाहिब और अइमे सलासा के दलाइल के जवाबात वहाँ बयान किए गए। यानी दो नमाजों को एक वक्त में जमा करके अदा करना जायज़ है या नहीं, दीगर अइमा के पास इसका हुक्म क्या है और अहनाफ के पास क्या हुक्म है, फिर दीगर अइमा के जो दलाइल हैं उनका अहनाफ क्या जवाब देते हैं। हदीस नंबर 1092 वज़ाद अल्लैस क़ाल हद्दसन यूनुस अन इब्न शिहाब क़ाल सालिम कान इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा यजमाउ बैन अल मग़रिब वल इशा बिल मुज़दलिफ़ति क़ाल सालिम व अख़र इब्न उमर अल मग़रिब व कानत तुसरिख़ अला इमरातिही सफ़ियत बिन्त अबी उबैद फ़क़ुल्तु लहु अस्सलात फ़क़ुल्तु लहु अस्सलात फ़क़ाल सिर हत्ता सारा मिलैनी औ सलासतन ثم نزل فصلى ثم قال هكذا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي إذا أعجله السير وقال عبد الله رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إذا أعجله السير يقيم المغرب فيصليها ثلاثا ثم يسلم ثم قلما يلبس حتى يقيم العشاء فيصليها ركعتين ثم يسلم ولا يسبح بعد العشاء حتى يقوم من جوف الليل। और लैथ ने यह इजाफ़ा किया, उन्होंने कहा मुझे यूनुस ने हदीस बयान की, इब्ने शहाब से उन्होंने बयान किया कि सालिम ने बयान किया कि हज़रत इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा मगरिब और इशा को मुज़दलिफ़ा में जमा करके पढ़ते थे, यानी इन दो नमाज़ों को एक वक्त में अदा करते थे। सालिम ने कहा हज़रत इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा ने मगरिब की नमाज़ को मुअख्खर कर दिया, देर कर दी, सूरज डूब गया, लेकिन आपने मगरिब की नमाज़ नहीं पढ़ी, अदा नहीं की। उन्हें उनकी अहलिया सफ़िया बिनत उबैद की मौत की खबर दी गई थी। हज़रत इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा की अहलिया सफ़िया बिनत उबैद सक़फ़ी का इंतकाल हो गया था और आप उनकी ताज़ियत को जा रहे थे, पुरसा देने के लिए जा रहे थे। मैंने उनसे कहा नमाज़ पढ़िए, तो उन्होंने कहा चलते रहो। मैंने उनसे कहा नमाज़ पढ़िए, यानी सूरज डूब गया, मगरिब की नमाज़ का वक्त हो गया, लिहाजा नमाज़ पढ़िए, तो आपने कहा चलते रहो। मैंने उनसे कहा नमाज़ पढ़िए, तो आपने कहा चलते रहो, यहाँ तक कि उन्होंने दो या तीन मील का सफ़र तय किया। फिर सवारी से उतरे, आपने नमाज़ पढ़ी, फिर कहा मैंने इसी तरह देखा है जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जल्दी जाना होता, किसी मकाम पर पहुँचने के लिए जल्दी सफ़र करना होता, तो आप इसी तरह करते थे। और हज़रत अब्दुल्ला ने कहा मैंने देखा जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जल्दी जाना होता तो आप मगरिब की इकामत कहलवाते, फिर उसकी तीन रकात पढ़ते, फिर सलाम फेर देते, फिर थोड़ी देर ठहरते, तवक्कुफ़ करते, यहाँ तक कि ईशा की इकामत कहलवाते, नमाज ईशा का वक्त होते ही आप ईशा की इकामत का हुक्म देते, फिर उसकी दो रकात नमाज पढ़ते हालत सफ़र में, फिर सलाम फेर देते और ईशा के बाद नफिल नहीं पढ़ते थे, यहाँ तक कि आप आधी रात को क़ियाम फरमाते तहज्जुद के लिए और शब्बेदारी के लिए। इस हदीस की तशरीह गुज़िश्ता हदीस 1091 में गुज़र चुकी। बाब नंबर 7 बाबू सलाती ततवई अला दवाब भी हैतुमा तवज्जहत भी, सवारी पर नफिल नमाज पढ़ने का बयान, खा सवारी का रुख किसी तरफ हो। हालत सफ़र में सवारी पर नफिल नमाज पढ़ने का हुक्म बताया जा रहा है। नफिल नमाज के लिए क़िबले की तरफ रुख करना शर्त नहीं है, कब? सफ़र में, और जबकि वो सवारी पर हो, गैर इख्तियारी चीज़ उस में पर हो, तो उस वक़्त सवारी का रुख चाहे जिस तरफ भी हो नफिल नमाज़ पढ़ने के बारे में बता रहे हैं। हदीस नंबर 1093 हदसना अली इब्न अब्दुल्लाह क़ाल हदसना अब्दुल अला क़ाल हदसना मामर अन ज़ुहरी अन अब्दुल्लाह इब्न आमिर अन नबी क़ाल रअयतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली अला राहिलतिही हैज़ तवज्जहत बिही। इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैहि रिवायत करते हैं हमें अली इब्न अब्दुल्लाह ने हदीस बयान की, उन्होंने कहा हमें अब्दुल अला ने हदीस बयान की, उन्होंने कहा हमें मामर ने हदीस बयान की ज़ुहरी से, वह हज़रत अब्दुल्ला बिन आमिर से, उन्होंने अपने वालिद से, उन्होंने कहा मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी सवारी पर नमाज पढ़ते हुए देखा, उसका मुँह जिस तरफ भी था, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हालत सफ़र में जब सफ़र करते सवारी पर होते तो नफिल नमाज पढ़ते थे, सवारी का रुख चाहे क़िबले की तरफ हो या ना हो। हदीस मज़कूर के रिजाल, इस हदीस शरीफ की सनद के रावी हैं अली बिन अब्दुल्ला, ये इब्ने मदीनी के नाम से मशहूर और मारूफ हैं। नंबर 2 अब्दुल आला बिन अब्दुल आला अबू मोहम्मद शाम के रहने वाले हैं। नंबर 3 मामर बिन राशिद हैं। नंबर 4 मोहम्मद बिन मुस्लिम शिहाब ज़ुहरी हैं। नंबर 5 हज़रत अब्दुल्ला बिन आमिर रज़ियल्लाहु अन्हुम हैं। उन्होंने बहुत कम सिनी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की सआदत हासिल की थी। उनके वालिद हज़रत आमिर बिन रबिया अंजी हैं। नंबर 6 रावी हैं ये आले उमर बिन ख़त्ताब के हलीफ थे, यानी दोस्ती वाली जमात थे। ये मुहाजिरीन अव्वलीन में से थे और जंग बदर में शिरकत की सआदत हासिल की थी। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत के कुछ अरसे के बाद इनका इंतकाल हो गया।
सफ़र और हज़र में सवारी पर नफिल पढ़ने के मुतालिक फुकहा के मसालिक। इस हदीस शरीफ में राहिला का लफ्ज़ है, उसके माना है ऊँटनी और उसका इस्तेमाल मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए होता है। इससे मुराद वो कवि ऊँट है जिस पर सवारी की जा सके और जिस पर बोझ लादा जा सके, जिस पर सामान रखा जा सके। इस हदीस में बयान है कि उसका मुँह जिस तरफ भी था, नफिल नमाज आप पढ़ रहे थे, उससे मुराद ये है कि उसका मुँह खा क़िबले की तरफ था या किसी और तरफ। इमाम तिर्मिज़ी ने कहा इस हदीस पर आम अहल इल्म का अमल है, हमें उनके दरमियान किसी के इख्तलाफ का इल्म नहीं है। वो इसमें कोई हरज नहीं समझते कि वह जब सवारी पर नफिल नमाज पढ़ें तो खा उसका मुँह क़िबले की तरफ हो या किसी और तरफ, सवारी पर जब नमाज़ पढ़ी जाए तो सवारी का रुख क़िबले की तरफ होना शर्त नहीं है नफिल नमाज में। सफ़र में सवारी पर नमाज़ पढ़ने के मसले में तो फुकहा का इत्तेफाक है, और हज़र यानी शहर में अपने मकाम में रहते हुए सवारी पर नमाज़ पढ़ने में इख्तलाफ़ है कि कोई अगर हज़र में हो तो क्या वो सवारी पर नमाज़ पढ़ सकता है या नहीं। इमाम अबू यूसुफ़, अबू सईद अल-सख़री, अश-शाफ़ई, गैर मुक़ल्लिदीन और बाज़ दीगर शाफ़ई उलमा कहते हैं कि शहर में भी सवारी पर नमाज़ पढ़ना जायज़ है जबकि सवारी का मुँह क़िबले की तरफ हो। इमाम आज़म अबू हनीफा और इमाम मोहम्मद ने हज़र में यानी शहर में सवारी पर नमाज़ पढ़ने को नाजायज़ कहा है। उनके पास हालत हज़र में अगर कोई शख्स अपने वतन में हो तो वहाँ वो सवारी पर नमाज़ नहीं पढ़ सकता। हदीस नंबर 1094। हदसना अबू नुआइम क़ाला हदसना शैबान अन यहया अन मोहम्मद इब्न अब्दुर्रहमान अन जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अखबरहु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना युसल्ली तत्तवा व हुवा राकिबुन फी गैरिल क़िबलती। इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैहि रिवायत करते हैं, हमें अबू नुआइम ने हदीस बयान की, उन्होंने कहा हमें शैबान ने हदीस बयान की, यहया से उन्होंने, मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान से उन्होंने कहा कि हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनको ख़बर दी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफिल पढ़ा करते थे और जिस वक्त आप सवार होते थे और क़िबला रुख नहीं होते थे, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी पर जब सवार रहते तो उस वक़्त भी आप नफिल नमाज का अहतमाम करते थे, चाहे सवारी का रुख क़िबले की तरफ हो या ना हो। इस हदीस की तशरीह सही बुखारी हदीस नंबर 1093 और 400 में गुजर चुकी। हदीस नंबर 1095। हदसना अब्दुल्ला अला बिन हम्मादिन قال حدثنا وهيب قال حدثنا موسى بن عقبة نافع قال كان ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يصلي على راحلته ويؤثر عليها ويخبر ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعله। امام البخاري رحمه الله عليه روایت کرتے ہیں ہمیں عبد العال بن حماد نے حدیث بیان کی انہوں نے کہا ہمیں وہیب نے حدیث بیان کی انہوں نے کہا ہمیں موسى بن عقبة نے حدیث بیان کی نافع سے انہوں نے کہا کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما اپنی سواری پر नमाज पढ़ा करते थे और इसी पर वितर पढ़ते थे, और वो बताते थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इसी तरह किया करते थे। इस हदीस की तशरीह सही बुखारी हदीस नंबर 999 में गुज़र चुकी है। अहनाफ के पास फ़र्ज़ और वाजिब नमाज सवारी पर अदा नहीं की जा सकती, वितर के लिए भी सवारी से उतर कर रुक कर वितर पढ़ना है, अलबत्त नफिल नमाज पढ़ने की इजाज़त है। बाब नंबर 8, बाबुल ईमाई अला दाबती, सवारी पर इशारे से नमाज पढ़ने का बयान। हदीस नंबर 1096। हदसना मूसा कौला हदसना अब्दुल अज़ीज़ इब्नु मुस्लिम कौला हदसना अब्दुल्लाह इब्नु दीनार क़ाल काना अब्दुल्लाह इब्नु उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा युसल्ली फ़ी सफ़र अला राहिलतिही अयनमा तवज्जहत यूमी व ज़िक्र अब्दुल्लाह अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना यफ़अलुहु। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि रिवायत करते हैं हमें मूसा ने हदीस बयान की, उन्होंने कहा हमें अब्दुल अज़ीज़ बिन मुस्लिम ने हदीस बयान की, उन्होंने कहा हमें अब्दुल्ला बिन दीनार ने हदीस बयान की, उन्होंने बयान किया कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा सफ़र में सवारी पर नमाज़ पढ़ते थे, जिस तरफ भी सवारी मुड़े आप इशारा करते थे, इशारे से सवारी पर नमाज़ पढ़ते थे, और हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सफ़र में इसी तरह करते थे। इस हदीस की तशरीह भी सही बुखारी हदीस नंबर 999 में गुज़र चुकी है। बाब नंबर 9, बाबुन यंजिलु लिल मक्तूबती, फ़र्ज़ नमाज पढ़ने के लिए सवारी से उतरने का बयान। फ़र्ज़ और वाजिब सवारी पर अदा नहीं किए जा सकते, इसीलिए सवारी को रोककर फ़र्ज़ और वाजिब अदा करना चाहिए। हदीस नंबर 1097। हदसन यहया इब्न बुकैर क़ाल हदसन लैसन उक़ैल अन इब्न शिहाब अन अब्दुल्लाह इब्न आमिर इब्न रबियात अन आमिर इब्न रबियात अखबरहु क़ाल رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على الراحلة يسبح يؤمي برأسه قبل أي وجه توجه ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع ذلك في الصلاة المكتوبة।
امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں ہمیں یحییٰ بن بکر نے حدیث بیان کی، انہوں نے کہا ہمیں لیث نے حدیث بیان کی، عقیل سے انہوں نے، ابن شہاب سے انہوں نے، عبداللہ بن عامر بن ربیعہ سے کہ حضرت عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ نے ان کو خبر دی کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، آپ سواری پر سر کے اشارے سے نماز پڑھ رہے تھے، اشارہ کرتے ہوئے آپ اشارے سے نماز ادا کر رہے تھے، جس طرح بھی سواری کا رخ ہو، سواری کا رخ چاہے قبلے کی طرف ہو یا نہ ہو، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرض نماز میں اس طرح نہیں کرتے تھے، یعنی آپ اشارے سے سواری پر جو نماز پڑھتے تھے وہ نفل ہوتی تھی، فرض نماز کے لیے آپ ایسا نہیں کرتے تھے، یعنی فرض نماز کے لیے آپ سواری روکتے اور سواری سے اتر کر ادا کرتے تھے۔ اس حدیث کی تشریح صحیح بخاری حدیث نمبر 1093 میں گزر چکی۔ حدیث نمبر 1098، وقال اللیث حدثنی یونس عن ابن شہاب قال قال سالم کان عبد اللہ یصلی علی دابته من اللیل وهو مسافر ما یبالی حیث ما کان وجهه، قال ابن عمر وکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسبح علی الراحلہ قبل ای وجه توجہ ویؤثر علیہا غیر انہ لا یصلی علیہ المکتوبۃ۔ اور لیث نے کہا مجھے یونس نے حدیث بیان کی ابن شہاب سے، انہوں نے کہا کہ سالم نے بیان کیا کہ حضرت عبداللہ رات کو سواری پر نماز پڑھتے تھے، یعنی رات میں جب آپ سفر کرتے سواری پر ہوتے تو سواری پر نماز ادا کرتے تھے، اور اس وقت وہ مسافر تھے اور وہ یہ پرواہ نہیں کرتے تھے کہ سواری کا رخ کس طرف ہے، اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سواری پر نفل پڑھا کرتے تھے جس طرف بھی اس کا منہ ہو، یعنی سواری کا رخ چاہے جس طرف بھی ہو اس کی آپ پرواہ نہیں کرتے تھے، اور اس پر آپ وتر پڑھتے تھے، البتہ آپ اس پر فرض نماز نہیں ادا کرتے تھے۔ اس حدیث کی تشریح صحیح بخاری حدیث نمبر 999 گزر چکی۔ حدیث نمبر 1099، حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام بن يحيى محمد بن عبد الرحمن بن ثوبان قال حدثني جابر بن عبد الله ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي على راحلته نحو المشرق فاذا اراد ان يصلي المكتوبة نزل فاستقبل القبلة۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں ہمیں معاذ بن فضالہ نے حدیث بیان کی، انہوں نے کہا ہمیں شام نے حدیث بیان کی، انہوں نے یحییٰ سے، انہوں نے محمد بن عبد الرحمن بن ثوبان سے، انہوں نے کہا مجھے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ نے حدیث بیان کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مشرق کی طرف منہ کیے ہوئے سواری پر نماز پڑھ رہے تھے، پس جب آپ فرض پڑھنے کا ارادہ کرتے، فرض نماز پڑھنے کا ارادہ کرتے تو آپ سواری سے اتر کر قبلے کی طرف رخ کر کر نماز فرض پڑھا کرتے تھے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ فرض نماز سواری پر ادا نہیں کی جا سکتی، فرض نماز میں قبلہ بھی شرط ہے، قبلے کی طرف رخ کرنا شرط ہے۔ اس حدیث کی تشریح صحیح بخاری حدیث نمبر 400 میں گزر چکی ہے۔ باب نمبر 10، باب صلاۃ التطوع علی الحماری، نفل نماز دراز گوش پر پڑھنا۔ دراز گوش یعنی گدھے پر، اس زمانے میں جو سواری کے لیے استعمال ہوتے تھے گھوڑے، خچر اور گدھے، خچر گھوڑے سے کچھ کم ہوتا تھا وہ، اور گدھے سے اس کا کچھ قد بڑا ہوتا تھا، تو دراز گوش کا یہ ادباً لفظ استعمال کرتے ہیں۔ ہرچند کہ اس سے پہلے باب میں سواری پر نفل پڑھنے کی احادیث گزر چکی ہیں، لیکن امام بخاری نے چاہا کہ خصوصیت کے ساتھ دراز گوش یعنی خچر پر سواری کے جواز کا حکم بیان کریں، اور اسے بتلانا مقصود ہے کہ گدھے کا پسینہ پاک ہوتا ہے، کیونکہ اس پر سواری کرنے سے سوار کے جسم اور کپڑوں پر اس کا پسینہ لگتا ہے، اگر اس کا پسینہ ناپاک ہوتا تو اس پر سواری کرتے ہوئے نماز پڑھنا جائز نہ ہوتا۔ ہمارے اصحاب نے کہا یعنی فقہاء احناف نے کہا کہ گدھے کا پسینہ مشکوک ہے، یعنی اس کا پسینہ پاک ہے یا ناپاک ہے اس سلسلے میں شک ہے، کیونکہ ہر جانور کے پسینے کو اس کے گوشت پر قیاس کیا جاتا ہے کہ جس جانور کا گوشت پاک ہوتا ہے اس کا پسینہ بھی پاک ہوتا ہے، اور جس جانور کا گوشت ناپاک ہوتا ہے اس کا پسینہ بھی ناپاک ہوتا ہے، لیکن چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر سواری کی ہے، دراز گوشت پر آپ نے سواری فرمائی، اس لیے خلاف قیاس اس کے پسینے کو پاک کہا گیا۔ حدیث نمبر 1100، حدثنا احمد بن سعید قال حدثنا حبان قال حدثنا حمام قال حدثنا انس بن سیرین قال استقبلنا انسا حين قدم من الشام فلقيناه بعين التمر فرأيته يصلي على حمار ووجهه من ذا الجانب يعني عن يسار القبلة فقلت رأيتك تصلي لغير القبلة فقال لولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعله لم أفعله۔ رواه ابن طهمان عن حجاج عن انس بن سيرين عن انس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں ہمیں احمد بن سعید نے حدیث بیان کی، انہوں نے کہا
हमी हिब्बान ने हदीस बयान की, उन्होंने कहा हमी हमाम ने हदीस बयान की, उन्होंने कहा हमी अनस बिन सीरिन ने हदीस बयान की, उन्होंने कहा जब हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु मुल्क शाम से आए तो हमने उनका इस्तकबाल किया, हम उनसे आइनुत तम्र एक मकाम का नाम है आइनुत तम्र के मकाम पर मिले, बस मैंने उनको देखा कि वो दराज गोश पर नमाज पढ़ रहे थे और उनका मुंह इस तरफ था यानी क़िबले की बाएं तरफ था। मैंने उनसे कहा कि मैं देख रहा हूं कि आप गैर क़िबला की तरफ नमाज़ पढ़ रहे हैं, आप नमाज अदा कर रहे हैं और आपका रुख क़िबले की तरफ नहीं है। तो उन्होंने कहा अगर मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह नमाज़ पढ़ते हुए ना देखा होता तो मैं नमाज़ ना पढ़ता। यानी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सवारी पर नफिल नमाज अदा करते थे चाहे सवारी का रुख क़िबले की तरफ हो या ना हो। इब्ने तहमा ने इस हदीस को हज्जाज से, उन्होंने अनस बिन सीरिन से, उन्होंने हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से और उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत किया। इस हदीस शरीफ की सनद में वारिद रावियों के नाम, नंबर एक वारिद यानी इस हदीस शरीफ की सनद के रावियों के बारे में बता रहे हैं कि नंबर एक अहमद बिन सईद बिन सख्र बिन सुलेमान। वारिद का एक मतलब ये भी आता है कि इस हदीस शरीफ में जिन रावियों के नाम आए हैं वारिद के माने आने के हैं। हाँ जी हाँ, वारिद के माने जो इस हदीस शरीफ की सनद में जो रावी के नाम आए हैं रावियान के, उनमें से एक हैं अहमद बिन सईद बिन सख्र बिन सुलेमान बिन सईद बिन कैस बिन अब्दुल्ला। इनकी कुनियत अबू जाफर है, ये मकाम दारिम के रहने वाले हैं, दारिमी मरवजी हैं। सन 243 हिजरी में नेशापुर में इनका इंतकाल हुआ। नंबर दो हिब्बान अबू हबीब बिन हिलाल अल बाहिली हैं। नंबर तीन हम्माम बिन यहवा अव्वादी हैं। नंबर चार हज़रत अनस बिन सीरीन, ये मोहम्मद बिन सीरीन मशहूर मुअब्बिर ख्वाब की ताबीर बयान करने वाले बुज़ुर्ग के भाई हैं। नंबर पाँच हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु। दराज गोश पर नफिल पढ़ने के जवाज़ में फ़ुकहा का इत्तेफाक, कि दराज गोश इजाज़त जायज़ है, दराज गोश पर नफिल नमाज पढ़ी जा सकती है या नहीं, इस सिलसिले में फ़ुकहा के अक़वाल बयान कर रहे हैं। अल्लामा अबुल हसन अली बिन खलफ इबन बत्ताल मालिक की कुर्तुबी लिखते हैं दराज गोश पर नफिल पढ़ने के जवाज़ में फ़ुकहा के इख्तलाफ को बयान करते हुए कि गधे खच्चर ऊँट और किसी भी सवारी पर नफिल पढ़ने के जवाज़ में फ़ुकहा का इख्तलाफ नहीं है, खा कम सफ़र हो या ज़्यादा सफ़र हो। इमाम अबू यूसुफ से रिवायत है कि उन्होंने शहर में सवारी पर इशारे से नमाज़ पढ़ने की इजाज़त दी है क्योंकि हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु दराज गोश पर मदीने की गलियों में इशारे से आपने नमाज अदा की और तमाम फ़ुकहा ने इस मसले में उनकी खिलाफ वर्जी की है, उनकी मुखालफत की है। ये हदीस शरह सही मुस्लिम हदीस नंबर 1511 जिल्द 2 सफ़ा 394 पर बयान की गई, वहाँ इस हदीस की तशरीह नहीं की गई। बाब नंबर 11 बाब मल्लम या तत्वा फिर सफ़री दुबर सलाति व कबलहा, जो सफ़र में नमाज से पहले और नमाज के बाद सुन्नतें ना पढ़े उसका बयान। हालत सफ़र में क्या सुन्नतों को तर्क किया जा सकता है या नहीं, फ़र्ज़ नमाज से पहले की सुन्नतें और फ़र्ज़ नमाज के बाद की सुन्नतों का क्या हुक्म है, उस पर रोशनी डालते हैं। कहते हैं हदीस नंबर 1101 हदसना यहय बिन सुलेमान قال حدثني ابن وهب قال حدثني عمر بن محمد ان حفص بن عاصم حدثه قال سافر ابن عمر رضي الله تعالى عنهما فقال صحبت النبي صلى الله عليه وسلم فلم اراه يسبح في السفر وقال الله جل ذكره لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه। امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں ہمیں یحیٰ بن سلیمان نے حدیث بیان کی، انہوں نے کہا हमें इब्ने वहब ने हदीस बयान की, उन्होंने कहा मुझे उमर बिन मोहम्मद ने हदीस बयान की कि हफ्स बिन आसिम ने उनसे हदीस बयान की, उन्होंने बयान किया कि हज़रत इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा ने सफ़र किया, उन्होंने कहा मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुसाहबत की है यानी मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ रहा, मैंने आपको सफ़र में नफिल पढ़ते हुए नहीं देखा। और अल्लाह बुज़ुर्ग व बरतर का इरशाद है तहक़ीक ये है यकीनन तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते गिरामी में उम्दा नमूना है। यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हालत सफ़र में सिर्फ फ़र्ज़ पढ़ा करते थे, आप नफिल नमाज नहीं पढ़ते थे सफ़र में। हदीस मज़कूर के रिजाल इस हदीस की सनद के रावी हैं यहया बिन सुलेमान बिन यहया अबू सईद जौफी कोफी, इनकी रिहाइश यानी इनकी का क़याम मिस्र में था और ये वहीं सन 238 हिजरी में इंतकाल कर गए। नंबर दो अब्दुल्ला बिन वहब, नंबर तीन उमर बिन मोहम्मद बिन जैद बिन अब्दुल्ला बिन उमर बिन ख़त्ताब असकलानी, ये सिका यानी काबिल भरोसा और जलील क़द्र मुहदिस थे। सन 145 हिजरी में इनका इंतकाल हुआ।
نمبر چار حفص بن عاصم بن عمر بن خطاب، نمبر پانچ حضرت عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہم۔ سفر میں سنتیں پڑھنے کے متعلق حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما کے قول اور فعل کے تعارض کا جواب۔ یعنی حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما سفر میں سنتیں پڑھتے تھے، آپ کا فعل یہ تھا، اور پھر آپ کا قول یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں سفر میں رہا، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نفل پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا۔ تو اس کی توجیہ، اس کی تشریح کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ آپ کے قول اور فعل کا مطلب کیا ہے۔ علامہ ابن بطال لکھتے ہیں اس حدیث میں حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما کا یہ قول ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سفر میں فرض سے پہلے اور فرض کے بعد نفل پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا۔ اس پر یہ اعتراض ہوتا ہے کہ خود حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما سفر میں اپنی سواری پر اشارے سے نماز پڑھتے تھے، خواہ سواری کا رخ کسی طرف ہو، اور وہ خود بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی طرح کیا کرتے تھے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما کی مراد یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں زمین پر فرض سے پہلے، یعنی زمین پر اتر کر جو آپ سواری سے اتر کر جو نماز پڑھتے تھے، اس میں زمین پر فرض سے پہلے اور فرض کے بعد نفل نہیں پڑھتے تھے، اور اس حدیث میں سواری پر نفل پڑھنے کا ذکر ہے۔ لہٰذا حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کے قول اور فعل میں کوئی تعارض، کوئی اختلاف نہیں ہے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما کے علاوہ علی بن الحسین، سعید بن المسیب، سعید بن جبیر بھی فرض نماز سے پہلے اور بعد فرض نماز سے پہلے اور فرض نماز کے بعد سفر میں سنتیں نہیں پڑھتے تھے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما نے جو کہا ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سفر میں فرض سے پہلے اور فرض نماز کے بعد نفل پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا، یہ ان صحابہ کے خلاف دلیل نہیں ہے جنہوں نے آپ کو فرض نماز سے پہلے اور فرض نماز کے بعد نفل پڑھتے ہوئے دیکھا ہے، کیونکہ جو کوئی کسی چیز کی نفی کرے وہ دیکھنے والا نہیں ہے، یعنی اس کا انکار کرے، جو کسی چیز کی نفی کرے یعنی کسی چیز کا انکار کرے وہ دیکھنے والا نہیں ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بھی روایت کی گئی ہے کہ آپ نے سفر میں فرض کے ساتھ نوافل پڑھے ہیں، اور اکثر علماء کا یہی قول ہے کہ فرائض کے ساتھ سنتوں کا بھی اہتمام کرنا چاہیے سفر میں۔ علامہ طبری نے کہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر میں نفل اس لیے نہیں پڑھی جیسا کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما کی روایت ہے، تاکہ آپ امت کو یہ تعلیم دیں کہ سفر میں ان کو اختیار ہے، خواہ وہ سفر میں سنت مؤکدہ پڑھیں یا نہ پڑھیں، لزومی نہیں ہے، اگر سہولت ہو تو پڑھیں، اگر جلدی روانہ ہونا ہو یا غیر اختیاری سواری ہو، جیسے ٹرین کا سفر کر رہے ہوں یا بس کا سفر کر رہے ہوں اور سواری کے نکل جانے کا ڈر ہو، تو صرف فرض پر اکتفا کریں۔ سفر میں سنتیں پڑھنے کے متعلق فقہا کے مذاہب، سفر میں سنتیں پڑھنے کا کیا حکم ہے؟ علامہ بدر الدین عینی لکھتے ہیں امام ترمذی نے کہا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اہل علم کا اس مسئلے میں اختلاف ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ نے کہا کہ سفر میں نفل پڑھنا چاہیے، امام احمد اور امام اسحاق کا یہی مسلک ہے، جو سفر میں نفل نہیں پڑھتے تھے وہ رخصت کو قبول کرتے تھے۔ یعنی جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ سفر میں نفل نہ پڑھیں تو بھی درست ہے، وہ رخصت کو اختیار کر رہے ہیں کہ اجازت ہے سفر میں، اگر نفل پڑھ سکتے ہیں تو پڑھیں، اور اگر کوئی نہ پڑھے چھوڑ بھی دے تو کوئی مؤاخذہ نہیں، اور جو نفل پڑھتے تھے ان کے لیے زیادہ فضیلت ہے، پڑھیں گے تو ثواب ملے گا۔ اور اکثر اہل علم سفر میں نفل نماز پڑھنے کو اختیار کرتے تھے، یعنی اکثر اہل علم کا مسلک یہ ہے کہ حالت سفر میں بھی نوافل کا اہتمام کریں۔ علامہ سرخسی اور علامہ مرغینانی یعنی صاحب ہدایہ نے کہا ہے کہ سفر میں نفل کو چھوڑنے کی اجازت ہے اور نفل پڑھنے میں فضیلت ہے، اگر کوئی چھوڑ دے تو کوئی بات نہیں، کوئی گناہ نہیں، لیکن اگر کوئی پڑھ لے تو اس کو ثواب ملے گا اور فضیلت ہے۔ علامہ ایک مشہور فقی ہیں ہندوانی نے کہا ہے کہ جب سواری سے اتر جائے تو نفل پڑھنا افضل ہے، اور جب سواری پر ہو تو نفل کو چھوڑنے کی اجازت ہے۔ ہشام نے کہا میں نے امام محمد کو دیکھا، وہ اکثر سفر میں ظہر سے پہلے اور ظہر کے بعد کی سنتوں کو نہیں پڑھتے تھے، اور فجر کی اور مغرب کی سنتوں کو نہیں چھوڑتے تھے، اور میں نے ان کو سفر میں عصر اور عشاء سے پہلے کی سنتوں کو پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا، چونکہ وہ سنتیں غیر مؤکدہ تھے، وہ عشاء پڑھتے تھے پھر وتر پڑھتے تھے۔ یعنی حضرت امام محمد رحمۃ اللہ علیہ عشاء کی نماز فرض پڑھتے تھے اور اس کے ساتھ وتر کا بھی اہتمام کرتے تھے، جو سنت غیر مؤکدہ ہے اس کو آپ چھوڑ دیتے تھے، البتہ جو سنت مؤکدہ ہے اس کا اہتمام کرتے تھے۔ حدیث نمبر 1102، حدثنا مسدد قال حدثنا یحیی عن عیسی بن حفص بن عاصم قال
حدثني ابي انه سمع ابن عمر يقول صاحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان لا يزيد في السفر على ركعتين وابا بكر وعمر وعثمان كذلك رضي الله تعالى عنهم. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں ہمیں مسدد نے حدیث بیان کی، انہوں نے کہا ہمیں یحییٰ نے حدیث بیان کی، عیسیٰ بن حفص بن عاصم سے انہوں نے کہا مجھے میرے والد نے حدیث بیان کی، انہوں نے حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما کو یہ بیان کرتے ہوئے سنا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر کیا، یعنی آپ کی مصاحبت اختیار کی، آپ کے ساتھ رہا، آپ سفر میں دو رکعت فرض سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے، یعنی آپ صرف فرض پر اکتفا کرتے تھے، اسی طرح حضرت ابوبکر، حضرت عمر اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہم بھی حالت سفر میں دو رکعت فرض پڑھا کرتے تھے، چار رکعت والی نماز دو رکعت پڑھتے تھے اور اس سے زیادہ کوئی نماز نہیں پڑھتے تھے. اس حدیث کی تشریح کے لیے گزشتہ حدیث کا مطالعہ کریں. اب اس کے بعد جو باب ہے حالت سفر میں فرض سے پہلے اور فرض کے بعد نوافل کے بارے میں ایک تفصیلی بحث ہے، انشاءاللہ اگلی نشست میں ہم باب نمبر 12 اور حدیث نمبر 1103 سے آغاز کریں گے. الحمدللہ آج کی اس نشست کا اختتام حدیث نمبر 1102 پر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، ہم سب کو عافیت میں رکھے اور تمام اہل اسلام کو ہر قسم کی بیماریوں سے محفوظ رکھے. اسی طرح ریکارڈنگ کا اہتمام کرنے والے جو حضرات ہیں، ہر طرح سے اس میں جو اپنا حصہ ادا کر رہے ہیں، خاص طور پر مولانا امان اللہ صاحب کو اللہ تعالیٰ ان کے اہل و عیال کے عمر و اقبال میں ترقی عطا فرمائے اور ان کو صحت و عافیت سے سرفراز کرے اور ان کے تمام اہل و عیال کو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے نواز دے اور دنیا اور آخرت کی ہر بھلائی سے ان سب کو سرفراز کرے اور سب کے مسائل حل کرے اور تمام جائز حاجات کی تکمیل فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا فضل اور کرم فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. الحمد للہ رب العالمین.